चलें भाई, ये वीडियो आप सही बनाइएगा और दूर थोड़ा रख के ना, पहले मेरी बाद में जो है ना उधर की। अभी चालू किया है मैंने, पहले इधर वाली। जब मैं लेकर जाऊंगा ना पाइप उठाऊंगा तब तक क्रैंक का भी आना चाहिए, काम का भी आना चाहिए। हमारे उधर जाना पड़ेगा, उधर जाना पड़ेगा, उधर जाना।